कोई पेन तो नहीं आ रहा? ठीक है, चलो थोड़ा सा नीचे पैर को टच करो एक बार। दोनों दोनों हाथ ले, हाँ हाँ, जाओ नीचे। कोई कमर में पेन तो नहीं है? हल्का सा पेन आ रहा है, ठीक है, चलो थोड़ा सा और। चलने में कोई दिक्कत? चलने में कोई दिक्कत, ठीक है, बाकी बॉडी फ्री है? हाँ। नीचे बैठो एक बार। हाँ, जाओ, खड़े हो जाओ ऊपर। कोई पेन? नहीं। ठीक है, अब फिर एक बार पैर को टच करो नीचे दोनों हाथ से। हाँ, फिर खड़े हो जाओ। ठीक है, कोई पेन? नहीं, पेन तो कोई नहीं। ठीक है, चलो थोड़ा सा। ये तो अगर आपने टाइम रहते उस टाइम किसी भी फिजियोथेरेपिस्ट या किसी सेंटर में जाके दिखाया रहता है ना, थेरेपी सेंटर में, तो आपको सर्वाइकल की सर्जरी करवाने की जरूरत नहीं थी। मालूम नहीं था ना सर मेरे को। हाँ, 26 में सर्जरी करवा लिया सर्वाइकल का, तो आगे बस ध्यान रखना, वेट उठाने वाला वो सब काम बंद कर देना। करूँगा, आपने ऊपर को जोर लगाना है, ठीक है? चलो लगाओ, 1 से लेकर 10 तक गिनूंगा मैं। चलो, 1 2 3, लगाओ पूरा जोर। 4 5 6 7 8। उनको फ्री रखना पड़ेगा। चलो, लंबी सांस लो, छोड़ो। बॉडी को बिल्कुल फ्री। लंबी सांस लो, छोड़ो। हाँ, बिल्कुल फ्री करो बॉडी। हाँ, चलो, लंबी सांस लो, छोड़ो। लंबी सांस लो, छोड़ो। लंबी सांस लो, छोड़ो। टाइम ध्यान रखना है, कभी भी सीधे नहीं उठना। हाँ। पहले करवट लो, फिर बैठना है, ठीक है ना?